शदीद सर्दी का मौसम है और इस मौसम में खांसी और ज़ुकाम बहुत ही आम हो गया है। आप अपने किचन में मौजूद सिर्फ 4 चीज़ों से एक अच्छी सी रेमेडी बना सकती हैं, जिनमें शामिल है प्याज, लहसुन और दालचीनी का पाउडर। प्याज और लहसुन को आप चॉप करके भी शामिल कर सकते हैं और साबित भी। इसी तरह दालचीनी के पाउडर के अलावा साबित दालचीनी भी डाल सकते हैं। इन तीनों चीज़ों को तेज़ आंच पर बॉईल होने देना है 5 मिनट के लिए। उसके बाद छान लें। उसके बाद शहद शामिल करें और बच्चे बूढ़े सभी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।